हेलो दोस्तों, आप जो ये प्रोडक्ट देख रहे हैं ये डाबर का हनी टच है। दोस्तों, इससे पहले कि अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। ठीक है दोस्तों, ये देख लीजिए, ये जो डाबर का हनी टच है ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, जो कि ये बड़ा और बच्चा हर कोई ले सकता है इस प्रोडक्ट को। ये बेअसर और बहुत ही जैसे कि खांसी को बेअसर कर देता है और किसी तरह का कोई पुराने से पुरानी खांसी को ये जड़ से ख़त्म कर देता है। दोस्तों, ये डाबर का हनी टच है। दोस्तों, डाबर के बारे में तो हर कोई जानता ही होगा। एक ये बढ़िया और असरदार बहुत पुराना ब्रांड है, जो कि एक आयुर्वेदिक ब्रांड है। इसमें ब्रांड में हर प्रोडक्ट में एक अपने आप में बहुत ही बढ़िया है। इसमें किसी तरह का कोई शक की बात नहीं है कि इसमें कोई इस प्रोडक्ट में कोई ख़राबी होता हो। दोस्तों, आप उसी प्रोडक्ट के हिसाब से इस डाबर हनी टच का भी उपयोग कर सकते हैं, जो कि बच्चों को या बड़ों को खांसी हो जाए तो ये बहुत ही बढ़िया और फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, आप इस प्रोडक्ट का बेहिचक जो कि खांसी भगाने के लिए, समाप्त करने के लिए आप इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि खांसी जल्दी से जल्दी और बेहतरीन तरीक़ा से ठीक हो जाए, इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे कि आप थोड़ा सा आधा गिलास पानी ले लीजिए, जितना कि आप चाय लेते हैं, तो गुनगुना पानी में आप 2 चम्मच हनी टच का, जो कि ये डाबर हनी टच का जो कि खांसी का हर्बल औषधि है, इसको आप उसमें गुनगुने पानी में डालकर अच्छी तरह से हिला लीजिए और आप उस पानी को धीरे धीरे आप पी लीजिए। फिर देखिए, इसका जो कि सुबह शाम आप खाना खाने के बाद आप अगर पी लेते हैं तो जो आपकी जो खांसी है वो जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आयुर्वेदिक प्रोडक्ट होता है, इसको थोड़ा सा लंबा टाइम लेना होता है। अगर आप इसको रेगुलर लंबा टाइम से सुबह शाम लेते रहेंगे तो आपकी जो है खांसी जो कि आसान तरीके से ये जड़ से ठीक हो जाएगा। आपको बेहिचक इस प्रोडक्ट के ज़रिए से आप कोई सी भी पुराने से पुरानी खांसी को आप ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, क्योंकि ये हनी टच का है, जो कि डाबर का ब्रांड है, इस ब्रांड में बहुत ही बढ़िया और आयुर्वेदिक ब्रांड है। इसमें किसी तरह का कोई केमिकल या आपको जो कि आपके शरीर में किसी तरह का कोई नुकसान हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये हर्बल टॉनिक है, जिससे कि आप हर्बल खांसी के लिए है, जो कि आपके खांसी को दूर कर देता है। ठीक है दोस्तों, आप बेहिचक इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं। अगर आपको खांसी की दिक्कत है तो आप इस प्रोडक्ट को ज़रूर लीजिए। फिर देखिए, आपकी जो खांसी है वो जड़ से ही ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।